हेलो दोस्तों, राधे राधे, जय माता दी। आज आ रखी हूँ मैं अपनी क्यारी में। इसी क्यारी में मैंने पहले बीन्स बो रखी थी और उसे निकालने के बाद मैंने यहाँ भुट्टे बोए और आज मैं इन्हें निकाल रही हूँ और ये हो गए हैं खाने के लिए तैयार। जब भुट्टे की बाल डार्क ब्राउन हो जाती हैं तो समझ लीजिए आपके भुट्टे खाने के लिए हो गए हैं तैयार। अभी मैंने केवल 2 भुट्टे निकाले हैं और भुट्टे अभी मैंने चेक किए तो अभी कच्चे हैं, तो उन्हें निकालने के लिए मैं आऊँगी कुछ टाइम बाद। और अब मैं ले चलती हूँ आपको अपनी मिर्च की क्यारी में। आजकल लगातार बारिश हो रही है, इस वजह से मिर्च खराब होने का ज़्यादा चांस रहता है और मैंने निकाली फिर अपने लिए मिर्चें। हमारे घर में हरी मिर्च का ज़्यादा यूज होता है, लाल मिर्च को मैं अवॉइड करती हूँ, कम से कम यूज करती हूँ। और ये निकाल ली मैंने हरी मिर्चें और इन मिर्चों का बनाना है मैंने अचार। तो मेरी